अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन टिक्का स्पेगेटी। इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक। हम इसमें शामिल करेंगे टिक्का मसाला 2 टेबलस्पून। आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। शामिल करेंगे विनेगर, 2 टेबलस्पून शामिल कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो चिकन हमने 1 घंटे के लिए मैरिनेट करके रखी थी, अब इसको हम फ्राई करेंगे। गर्म हो जाएगा तो इसमें हम शामिल करेंगे बारीक कटी हुई अदरक। और स्टार्ट में हम इसको फ्राई कर लेंगे। शामिल करेंगे हम बारीक कटी हुई प्याज। बाद में टमाटो प्यूरी शामिल करेंगे। मीडियम साइज की एक टमाटो लेके हमने उसकी प्यूरी बनाई। शामिल करेंगे केचप। शामिल करेंगे इसमें चिली गार्लिक। सोया सॉस शामिल करेंगे। इसमें शामिल करेंगे चिकन पाउडर, मिर्ची शामिल करेंगे। इसमें जायका नमक शामिल करेंगे। गार्लिक पाउडर शामिल करेंगे, तकरीबन ½ टीस्पून। नूडल्स बॉईल करके रखे थे उसको हम शामिल कर देंगे। तो स्पेगेटी तैयार है। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।